प्रिय सदस्यों, मैं आरपी सिंह पाइस के 13वें स्थापना दिवस पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। पिछले वर्षों में आपकी वृद्धि और सफलता को देखना एक अविश्वसनीय यात्रा रही है। मैं आपकी निरंतर सफलता और समृद्धि की कामना करता हूं और सभी सदस्यों, कर्मचारियों और अंशधारकों को उनकी कड़ी मेहनत और संस्था में विश्वास के लिए धन्यवाद देता हूं।